हायर टॉप लोड वॉशिंग मशीन रिंस स्पिन नहीं हो रही है। रिंस स्पिन ना होने के वजह से 90% टेक्नीशियन गलत पार्ट चेंज करती है। गलत पार्ट चेंज करने के बाद भी मशीन सॉल्व नहीं होती है, प्रॉब्लम कहीं और ही होती है। तो सबसे पहले क्या प्रॉब्लम है उसे चेक करने के लिए आप ड्रम को हल्का से हिलाइए। अगर ड्रम अनबैलेंस होती है इसका मतलब है सस्पेंशन रॉड खराब है। सस्पेंशन रॉड खराब होने की वजह से वॉशिंग मशीन पीसीबी रिंस स्पिन को ब्लॉक कर देती है। न्यू चेंज करने से ठीक हो जाएगा। ऐसी वीडियो पाने के लिए सब्सक्राइब करें। हायर टॉप लोड वॉशिंग मशीन रिंस स्पिन नहीं हो रही है। रिंस स्पिन ना होने के वजह से 90% टेक्नीशियन गलत पार्ट चेंज करती है। गलत पार्ट चेंज करने के बाद भी मशीन सॉल्व नहीं होती है, प्रॉब्लम कहीं और ही होती है। तो सबसे पहले क्या प्रॉब्लम है उसे चेक करने के लिए आप ड्रम को हल्का से हिलाइए। अगर ड्रम अनबैलेंस होती है इसका मतलब है सस्पेंशन रॉड खराब है। सस्पेंशन रॉड खराब होने की वजह से वॉशिंग मशीन पीसीबी रिंस स्पिन को ब्लॉक कर देती है। न्यू चेंज करने से ठीक हो जाएगा। ऐसी वीडियो पाने के लिए सब्सक्राइब करें।